मैं उसे रोक नहीं पाया। हाँ, मैं उसके दिल में अपने लिए प्यार नहीं जगा पाया। शायद उसका मुझसे दूर जाना उसके लिए जिन लोगों को मैंने छोड़ा उनकी बद्दुआओं का असर था। ये ज़िंदगी बहुत दर्द देती है, इतना हंसते भी नहीं है जितना रुला देती है। कभी बुरा नहीं लगा उसकी बातों का, पर आज एक अजीब सा दर्द मैंने महसूस किया। उसके बिना कैसे रह पाऊंगा मैं, इस दर्द को मैंने महसूस किया।